अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं कूलर इलेक्ट्रिकल पॉइंट। आज मैंने काफ़ी दिनों के बाद वीडियो को अपलोड करने लगा हूं। ये मेरे सामने आज AC/DC फ़ैन है जो कि नोजिंग करता है, शोर करता है। तकरीबन कोई क्लाइंट का कहना है कि कोई आधा पौना घंटा कम से कम, या कभी कभी 1.5 से 2 घंटे भी लगा देता है। उसके बाद शोर करना शुरू करता है, उससे पहले शोर नहीं करता। तो उनके कहने पे मैं उनके घर पे आया हूँ चेक करने के लिए। तो इन्होंने मैकेनिको को बुलाया और मैकेनिको को इस चीज़ की समझ नहीं आ रही थी कि वो कह रहा था कि बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई नोजिंग नहीं, इसमें बैरिंग का शोर नहीं है, ये ठीक है। अब मैंने आके चेक किया तो इसका जो असल प्रॉब्लम है वो ज़रा कुछ और है। मैं आपसे शेयर करता हूँ, इसका कोई इतना बड़ा कोई इशू नहीं है, सीधा सीधा इशू है इसका। चले मैं आपको बताता हूँ। ये मेरे पास जो है फ़ैन स्टेम, ये SK का फ़ैन है, अच्छी कंपनी है, ये कोई हल्की कंपनी नहीं है। SK हो गया, लाहौर फ़ैन हो गया या खुर्शीद फ़ैन हो गया, ये अच्छी टॉप कंपनी में शुमार होती है सीलिंग फ़ैन की। इसका जो असल फॉल्ट है इसकी तरफ थोड़ा सा आते हैं। स्पीड इसकी पूरी है। मैं आपको ना पहले इसका ऑन ऑफ़ करके दिखाता हूँ। ये मैंने ऑफ़ कर दिया, ठीक है। अब ये आस्ता आस्ता ये स्लो हो जाएगा और ये फिर बंद हो जाएगा। तो इसका जो फॉल्ट है मैं आपको ज़रा इस तरह समझा रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए कि इसका फॉल्ट क्या बनता है। तो हमें ऊपर चढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हमें कोई भी ऐसा वैसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये आपके सामने ये बंद हो गया। अब हम इसे दोबारा ऑन करके ना चेक कर लेते हैं कि दोबारा इसे ऑन सही हो रहा है या कोई प्रॉब्लम वगैरह तो नहीं कर रहा, किसी किस्म का शोर तो नहीं कर रहा। चलिए इसे ऑन करते हैं। ये मैंने इसे ऑन कर दिया। ये आपके सामने अब दोबारा ये स्पीड पे आना शुरू हो गया। किसी किस्म का शोर नहीं है, आपने ऊपर नहीं चढ़ना। ये कोई इतना बड़ा कोई इशू नहीं है। मैकेनिक ज़्यादातर मैकेनिक को अभी तक इसकी समझ नहीं है क्योंकि ये अभी ये मार्केट में नया है। आपको ये मैं बंद करके दिखाता हूँ। ये मैंने इसकी स्पीड स्लो की है, तो स्पीड स्लो करने के बाद इसे मैं बंद करूँगा। ये स्लो करने के बाद ये स्लो भी होता है, कभी कभार ज़्यादा स्लो करने से ये बंद हो जाता है। तो इसका जो AC/DC फ़ैन होता है ये रिमोट से काम करता है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने साथ डिमर भी लगाया हुआ है। अब ये डिमर की थोड़ी स्पीड तेज़ करते हैं तो फ़ैन थोड़ा स्पीड पकड़ना शुरू हो जाएगा। ये बंद करके मैंने ऑन किया तो दोबारा ये अपनी स्पीड पे फुल आ जाएगा। इसका असल प्रॉब्लम ये कोई और नहीं है, ऊपर चढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसका जो डिमर है, ये जो मैंने डिमर से ऑन ऑफ किया है इसे या स्पीड तेज़ की है, ये इसका असल फॉल्ट है। AC/DC फ़ैन के साथ डिमर नहीं होता। अगर आपका कनेक्शन डिमर के साथ है तो आप इसे फ़ौरन ख़त्म कर दें, इसका कोई इतना बड़ा इशू नहीं होता। क्योंकि ये जो शोर करता है कुछ देर चलने के बाद, वो डिमर की वजह से करता है। डिमर होता है असल में AC फ़ैन के लिए, उसकी स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए। जो DC फ़ैन होता है, AC/DC फ़ैन होता है, वो रिमोट से काम करता है, तो वो रिमोट के साथ ही उसकी स्पीड कम ज़्यादा की जाती है। उसका डिमर के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। डिमर के साथ आप उसे रखेंगे तो वो शोर करेगा। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।